ये नेक्सॉन ईवी का क्लस्टर का पिन आउट है। 1 नंबर बैटरी, 2 नंबर हेडलैम्प हाई बीम सिग्नल, 4 नंबर ग्राउंड है, 7 नंबर ड्राइवर सीट बेल्ट स्विच सिग्नल, 8 नंबर इग्निशन, 14 नंबर एम्बियंट सेंसर, 15 नंबर एम्बियंट सेंसर, 16 नंबर क्लॉक स्प्रिंग, 19 नंबर हैंड ब्रेक स्विच, 20 नंबर ब्रेक फ्लूइड स्विच, 22 नंबर व्हीकल कैन हाई, 23 नंबर व्हीकल कैन लो, 25 नंबर डायग्नोस्टिक कैन हाई, 26 नंबर डायग्नोस्टिक कैन लो।